अबे तू यहाँ क्यों बैठा है? मैं तुझे कब से ढूंढ रहा हूँ। अरे इसे क्या हो गया भाई? लगता है ये ठंड की वजह से जम गया है। तू रुक तो मैं चेक करता हूँ कि ये सच में जम गया है या नाटक लगा रहा है। नो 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 नो। भाई ये सच में जम गया है, इसे तुरंत अस्पताल ले जाना पड़ेगा। अरे अस्पताल तो ले ही जाएंगे, पहले थोड़ा मस्ती कर लेते हैं। अबे ये टपक जाएगा, इसे जल्दी से अस्पताल पहुंचा। उधर से जरा डंडा ले तो। डंडा क्या करोगे भाई? अरे इसके दोनों हाथ के बीच में घुसा ना। भाई इसे इज्जत से भी तो ले जा सकते हैं। अबे इज्जत से ले जाने के चक्कर में कपड़ा कौन गंदा करेगा? हाँ भाई तूने बिल्कुल सही बात कही, इस बेवरे को ऐसे ही लेकर जाना पड़ेगा।